बच्चे हैं ना 3 पकड़े गए हैं, बाकी इधर एक दफ़ा सारा ढूंढते हैं, अगर मिलता है तो ठीक। ये है ये है ये है ये है ये वाइट है। हेलो गाइस, वेलकम बैक टू अ न्यू व्लॉग। उम्मीद है कि आप खैर से होंगे। अल्लाह ताला आपको अपने हिफ्ज़-ओ-मान में रखे। अगर आप हमारे चैनल पे नए हैं, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें। अगर आपको हमारी वीडियो पसंद है इसे लाइक शेयर कमेंट कर दे। अभी मैं हवेली आया था, बैंछों को चारा वगैरह डाल दिया और माशाल्लाह अब हमारे पास 4 हो गई हैं, 1 2 3 और एक वो है, उसे भी इधर ला के बांधना है। और ये सारे जो सा ना इनका चारा वगैरह इकट्ठा करते हैं एक जगह पे और इन्हें पहले पानी पिलाते हैं, उसके बाद सारा चारा इकट्ठा करके इन्हें बांध देते हैं। अभी जो सा ना ये वाले को बांधते हैं और इन तीनों को पानी पिला के फिर आपसे मिलते हैं। वो तो खुद ही चले गई है पानी पीने और ये मोटरसाइकिल वगैरह से बड़ी डरती है, आगे डर गई थी। और इसे बाद में खोलेंगे, पहले चारा इकट्ठा करते हैं, फिर उतनी देर तक वो भी पानी पी लेगी। उसके बाद जो सा फिर उसे लेके आएंगे, पहले सारा चारा इकट्ठा करते हैं। उसके बाद जो सा ना हमारे भैंस के बच्चे हैं उन्हें भी शायद पानी पिलाना या अंदर करना है, वो सारा कुछ करते हैं। पहले ये सीधा करने, ये सारा इकट्ठा कर दिया। अभी जो सा वो पानी पी रही है और वो वाली को खोलते हैं, उसके बाद सबसे एंड पे इसे पिलाना है। मेरे ख्याल से पी लिया, अभी वो पानी पी रही है। अभी ये वाला जो सा ना सब्ज़, ये इनकी तूड़ी के अंदर मिक्स करते हैं और सारी भैंसों ने पानी पी लिया, बांध भी दिया उन्हें, एक अंदर 3 बाहर। उसके अलावा जो है ना इनके बच्चे, उन्हें भी पानी डालना है। और अभी जो है ना ये चारा अंदर मिक्स करते हैं, फेंकते हैं और उसके बाद मिक्स कर देते हैं। अभी जो है इस सारे को इस तरह मिक्स कर देना है और थोड़े से मेरे ख्याल यहाँ काफ़ी हैं इतनी। ये सारा का सारा मिक्स कर दिया है के बच्चों को ला के डालते हैं। इधर जो है ना घास इन्हें भी डाल दिया है, इनका भी हो गया। ये सारी जगह की सफाई भी की थी सारी, ये जो है ना इसे शायद आग लगाएं या रहने दें, सारी की सारी सफाई भी आज की थी। और भैंसें वगैरह सारी खा रही हैं। ये वाली मारती है। और आपको ना ये देखें, इसके ना ये सींग कटवाना पड़ना है। ये उसके ना जाके सर पे लग रहा है, यहाँ भी लगता था, ये काट दिया और ये वाले में ना ज़ख्म बन गया है। अभी पापा आएंगे, पापा को कहेंगे और ये वाले को भी कटाना है। और नीचे देखे सही ज़ख्म बन गया है। और जो है ना ये वाली भैंस का बच्चा मर गया है, ये देखिएगा। जब मैं अपने भैंसों के बच्चों को डाल रहा था ना चारा वगैरह, और इधर ना आवाज़ आई है तोते की। अब पता नहीं है या नहीं है, इधर एक दफ़ा सारा ढूंढते हैं, अगर मिलता है तो ठीक है। आवाज़ आई है कुछ दिन पहले जो था ना सही आसमान के ऊपर 3 जो से थे ना ग्रीन पैरेट, तीन ग्रीन पैरेट थे। इधर तो कोई भी नहीं है। पता नहीं कौन सी साइड पे है। इधर भी नहीं है।
ये है, ये है, ये है, ये है, ये है। ओए दो है, एक ये वाइट है, ये देखें, एक वाइट और एक ये ग्रीन है। अभी जो उनसे ना दो तो नज़र आए हैं, दूसरों का तो पता नहीं। और मैं सोच रहा हूँ लकड़ियाँ इसके ऊपर ना चद्दर फेंक देते हैं, उसके बाद देखते हैं क्या पता पकड़े जाएं। और पीछे से जाके पकड़ेंगे, इस साइड पे भी चद्दर और ऊपर भी चद्दर फेंकते हैं। और जो उनसे ना दो चादरें लेके आना, दो। मेरे ख्याल से और भी होंगे, काफ़ी दिन हो गए हैं लकड़ियाँ इधर थी। अभी देखते हैं क्या पता अंदर से निकले। एक ये है, एक ये वाइट कलर आया नज़र। ये ये है तीन। ओए तीन तोते मिल गए हैं हमें। बजीज हैं, एक ग्रीन है, एक ब्लू ब्लू कलर है, वाइट। ये देखें, अभी जो सा ये वाली जो सी चादर है ना, इसके साथ पहले एक साइड से ढकेंगे, उसके बाद जो सा दूसरी चादर से ढकेंगे। कॉलर माइक मेरा घर रह गया, और देखते हैं उड़ना जाए बस। से तो कवर कर दिया, मेरे ख्याल से अब नहीं उड़ेंगे। अभी पीछे से जाते हैं, कोशिश करते हैं अगर पकड़ेंगे। नहीं, एक गया और एक नीचे चले गया। वो है एक मेरी तरफ ही देख रहा है, अब पता नहीं क्या होता है। एक वो नीचे गया है, पता नहीं किधर गया, किधर गया है। ये है एक, और मिल भी जा, कैमरा जूम हो गया। ये एक जून से ये बैठा हुआ है। कहीं वो चादर के नीचे चले जाए ना तो मज़ा आ जाए। कोई चीज़ और पकड़नी पड़नी है, कपड़ा वगैरह। मैंने चादर उधर फेंकी है और वो थोड़ी थोड़ी इधर आ गए हैं। अब जो है ना, ले आ यही ले आ, जिसके अंदर हम घास काट के लाते हैं ना, पल्ली कहते हैं, कपड़े वाली है और तोड़े वाली भी है, पर अभी कपड़े वाली फाड़ी गया। वो इधर ऊपर फेंकते हैं, इस साइड पे भी। इधर ला जल्दी, ला जल्दी ला। ओए पागला, उठ जाने नहीं। ये वाला अभी कपड़ा मिला है, ये फेंकते हैं। गया, उड़ गया। एक गया है। नहीं, फंस गया। एक जोन सा ना, वो फंस गया, पता नहीं किधर गया, किस साइड पे। एक जोन सा थोड़ा सा बाहर है या निकल गया, कोई समझ नहीं आई। लकड़ियों से बाहर निकल, वो है। एक ये वाइट कहाँ गया है? एक तो ये है, एक नीचे है। नीचे वाला पहले पकड़ ले। ये थोड़ा पड़ा हुआ है और इसके अंदर आप ये है एक। मुकरम ये पकड़, सामने आ गया एक। ये है। पकड़ने हो गया। लकड़ियाँ ना इस वजह से सही उड़ा नहीं जाता, वो वैसे ही भाग गया नीचे से, वो अब गया है उस साइड पे। और सही पसीने आ रहे हैं, भाग ना जाए, पकड़े जाए तो मज़ा आ जाए। दूसरे तो वो उधर ही बैठा हुआ है, पहले यहाँ उसे पकड़ लें। उधर से इसे डरा उसे, ऐसे ही डरा दे। ऐसी रख, थोड़ा सा डरा। आ गया। थोड़ा खोल। एक पकड़ लिया, इसे बंद कर लेते हैं, इसे पकड़ के रख।
और जोन सा ना ऊपर से थोड़ा सा खोलना, ज़्यादा ना करनी। और पहले ना अब वो वाला ऊपर वाला पकड़ते हैं, उसके तमाशे ज़रा चेक करें। ये एक पता नहीं किधर गया है, या उड़ गया या पता नहीं किधर गया, एक मिल गया। ओए स्टिक पकड़ फिर, नहीं बल्कि रहने दे, इसके ऊपर से ही पकड़ लेते हैं, ऊपर चढ़ के पकड़ लेते हैं। इधर वाला तो फंस गया, ये वाला पकड़ा जाए ना, बस जाए ना कहीं। ओ गया ओए हो। ये वाला पकड़ लेते हैं, जोन सा फंस गया, इसे बाद में पकड़ते हैं। ये है, ये नहीं कहीं जा सकता। पकड़ा जा पकड़ा जा पकड़ा जा। ओ गया बाहर गया। वो देख कहाँ गया है, वो बाहर चले गए। ध्यान ना उड़े ना। इधर भाई एक बारी बस दो ही। फड़ ले इधर कर इधर जल्दी। जो से दो पकड़े थे ना, वो छत के ऊपर एक भाई थे, उन्होंने वीडियो बनाई है, पता नहीं अब कैसी बनी है कैसी नहीं। और फाइनली जो से हमने पकड़ लिए हैं 3, और एक उड़ गया है, मेरे ख्याल से 4 थे टोटल। और अभी जो से ये चादर वगैरह अंदर रखते हैं, वो कपड़ा भी उतारते हैं और घर जाके ना उन्हें छोड़ते हैं, फिर आपसे मिलते हैं। इधर भी ब्राउन बिल्ला भी है हमारे पास एक, मेरी दुकान में। पहले इधर मैंने ना वो उन्हें लटकाया था और आ गए थे ये इधर। इसकी आंखें बड़ी प्यारी हैं। इतनी देर हमें लगी है तोते पकड़ने में, इन्होंने भी खा लिया अपना सारा चारा, इन्होंने भी सारा ही एक तकरीबन खा लिया। अभी होड़ी में डालते हैं और फिर घर जाते हैं, आपसे मिलते हैं। ये जो उनसे अभी इन्हें ना घास, ओए चोपड़े इन्हें जो उनसे ना अभी घास वगैरह इन्हें डाल दिया। इन्हें जो उनसे ना चारा लेके आ रहा था और इधर तक ले गए हैं खींच के, और ये सारा का सारा इन्होंने आधा चारा नीचे गिरा दिया। इन्हें भी डाल दिया और इन्हें भी डाल दिए हैं। और अभी जाते हैं घर, जाके आपको तोते दिखाते हैं, वो ना इधर उठ जाए, और जाके आपको दिखाते हैं। फिर जोन से है ना 3 पकड़े गए हैं, बाकी एक उठ गया था। इन्हें जोन से अभी छोड़ते हैं, और पहले ना लाइट ऑन कर लें। ये लाइट ऑन हो गई। इन सब को भी दाना पानी भी करते हैं। और माशाल्लाह ये देखें एक बच्चा भी आया, और बिस्मिल्लाह पढ़ के इन्हें छोड़ते हैं। 4 आ जाने थे हमारे पास, और एक वो गया, 2 चलो वो गया। अभी इसे मुझे लग रहा है किसी ने मारा है, इसकी ना पीछे से जख्म वगैरह बना है। और इनके ना दो और बाजरे बनाने हैं। एक वाहिद भी आया, पकड़ लिया। हुए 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 खूनो खून किया हुआ है उंगली इसकी। उम्मीद है कि आपको आज की वीडियो पसंद आएगी। अगर पसंद है लाइक शेयर और कमेंट कर दें। अभी के लिए दे इजाज़त, अल्लाह हाफिज़, मिलेंगे नेक्स्ट ब्लॉग में।